कौन? कुत्ते की जैसे हालत हो गई देखो। आया अरे दुनिया तो मिली थोड़ी थदाल ही नहीं है। तो आता है चिल्ला थलवाता है, पता दिए भीतर मार मार कर चला जाता है। अच्छा ले जाओ। हट, हमको ये इलाज नहीं करवाना है। अरे चिंता मत चलो, हाथों लगे 3 फटके मारूंगा, सब ठीक होएगा।